नमस्कार, मैं दीपक कुलवी 9+ चैनल का बहुत आभारी हूँ, बहुत शुक्रगुजार हूँ जो हमें आज हमारे लोकप्रिय पूर्व प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के निधन पर अपनी श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए यहाँ अपने स्टूडियो में आमंत्रित किया है। मौका दुख का है लेकिन आना जाना ज़िंदगी में चला रहता है, इसको कोई रोक नहीं सकता। मैं अपनी संस्था साहित्यिक प्रतिश्रुति एवं सांस्कृतिक लोकमंच और ऑथर्स गिल्ड ऑफ हिमाचल की तरफ से अपने लोकप्रिय नेता कवि श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी को भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ। वाजपेयी जी सदैव हमारे दिलों में बसे रहेंगे। वाजपेयी जी का हिमाचल से प्रेम, ख़ास तौर पर कुल्लू से लगाव जग जाहिर है। शायद बहुत ही कम लोगों को ये मालूम है, वाजपेयी जी का अगर एक घर दिल्ली में था तो दूसरा घर उनका कुल्लू में था। यहाँ कुल्लू से नज़दीक प्रिनी, जो बिल्कुल मनाली के नज़दीक है, वहाँ वाजपेयी जी ने बहुत ही शानदार खूबसूरत एक घर बनाया है जो अभी भी है। उनके रिश्तेदार, उनकी बेटी, उनके दामाद सब वहाँ रहते हैं। उनकी यादगारें उस घर में सभी हैं। उनकी किताबें, उनके जो कुछ उन्होंने साहित्य सृजनता की वो सब वहीं मिलेगा। उनकी धोती, उनके कपड़े, उनकी किताबें, हर चीज़ उस घर में मौजूद है। अब तो वो एक यादगार स्वरूप रहेगी, कोई भी आकर उसको दर्शन कर सकता है। तो मैं अपनी कविता के माध्यम से वाजपेयी जी को श्रद्धांजलि अर्पित करना चाहता हूँ। जीवन एक पल है, मृत्यु अटल है। जीवन एक पल है, मृत्यु अटल है, अटल अटल में समा गए आज। जीवन एक पल है, मृत्यु अटल है, अटल अटल में समा गए आज। अब संभव नहीं संवाद रूबरू, अब संभव नहीं संवाद रूबरू, दिल पे करेंगे बरसों राज, दिल पे करेंगे बरसों राज। आ मेरी मुख्य कविता जो अटल बिहारी वाजपेयी जी को समर्पित है, उसका शीर्षक मैंने रखा है प्यारे अटल बिहारी। सचमुच बहुत ही प्यारे इंसान थे अटल जी। कहने को तो चले गए छोड़ के अटल बिहारी, कहने को तो चले गए छोड़ के अटल बिहारी, तनिक झांकर देखो दिल में, तनिक झांकर देखो दिल में, दिखेगी सूरत प्यारी। एक बच्चे की मासूमियत, एक बच्चे की मासूमियत चेहरे पर मुस्कान, एक बच्चे की मासूमियत चेहरे पर मुस्कान, कवि हृदय दिलकश अंदाज, अथा ज्ञान भंडार। सबके दिलों में खुद को बसाकर, सबके दिलों में खुद को बसाकर, यहीं छुपे हैं आसपास। सबके दिलों में खुद को बसाकर यहीं छुपे हैं आसपास, प्रेम प्यार का दीप जलाया, प्रेम प्यार का दीप जलाया, सबको है ये अमिट एहसास। हर फैसले पर अटल रहे, हर फैसले पर अटल रहे, अडिग रहे प्रहरी से, हर फैसले पर अटल रहे, अडिग रहे प्रहरी से, पन्ने लिख गए अपने नाम, पन्ने लिख गए अपने नाम, यकीनन वह सुनहरी से। जोशीला कवि और लोकप्रिय नेता, जोशीला कवि और लोकप्रिय नेता होना नहीं आसान, जोशीला कवि और लोकप्रिय नेता होना नहीं आसान, ये दोनों गुण थे उनमें, ऐसे थे वे महान। लगाव था उनको पहाड़ों से, लगाव था उनको पहाड़ों से, कुल्लू से था प्यार, लगाव था उनको पहाड़ों से, कुल्लू से था प्यार, यहाँ आते खूब लिखते हुए, यहाँ आते खूब लिखते हुए, थे बिरले इंसान। खूबसूरत मनाली के प्रीणी में अपना आशियां बनाया, खूबसूरत मनाली के प्रीणी में अपना आशियां बनाया, छोटा हो या बड़ा उन्होंने सबको गले लगाया। व्यास नदी की लहरें जैसे
तीव्र वेग से बहती हैं। व्यास नदी की लहरें जैसे तीव्र वेग से बहती हैं, ठीक वैसे कविताएं उनकी सब पे असर करती हैं। उनका था अंदाज निराला, उनका था अंदाज निराला, बुलंद आवाज में सुनाते थे। उनका था अंदाज निराला, बुलंद आवाज में सुनाते थे। प्रेम की हो या व्यंग बाण, प्रेम की हो या व्यंग बाण, हर रंग में छा जाते थे। हिम शिखरों की धाराओं में साहित्य सृजनता करते रहे, हिम शिखरों की धाराओं में साहित्य सृजनता करते रहे। साहित्य जगत की माला में कविता के पिरोती मोती रहे, साहित्य जगत की माला में कविता के मोती पिरोते रहे। सादा जीवन उच्च विचार, सादा जीवन उच्च विचार, ऊंची सोच के मालिक थे। सादा जीवन उच्च विचार, ऊंची सोच के मालिक थे। सबको अपना बना लेते, सबको अपना बना लेते, दुश्मन भी उनके कायल थे। ललकारते थे जब दुश्मन को, ललकारते थे जब दुश्मन को, शेर सी दहाड़ होती थी। ललकारते थे जब दुश्मन को, शेर सी दहाड़ होती थी। उनकी छत्र छाया में जनता, उनकी छत्र छाया में जनता, चैनो अमन से सोती थी, चैनो अमन से सोती थी, चैनो अमन से सोती थी। धन्यवाद, शुक्रिया।